विगत चुनाव में किस संबंध किस तरह की तैयारी है? जितने भी प्रत्याशी है, चुनाव तो सभी के बीच में होता है, लेकिन हमें उम्मीद है कि हम ये चुनाव जीतेंगे। सभी वर्ग का सम्मान और प्यार और भरोसा हमें मिल रहा है, तो उम्मीद है कि हम ये चुनाव जीतेंगे। जनता के बीच में क्या वादे इरादे लेकर जा रही हैं? जैसे हमको क्षेत्र का विकास है, हमारे यहाँ पर शिक्षा के लिए मैं काम करना चाहूंगी, खासकर महिलाओं के लिए। एमपी साहब आजम खान का फोटो गायब है, आखिर कारण क्या है? कहाँ से है? फ्लेक्सी है नहीं, नहीं, कोई सी भी फ्लेक्सी पे आजम खान का फोटो नहीं है। ऐसा अगर भाजपा एक तरफ मुस्लिम नेताओं को साइड में कहने का काम कर रही है, वही काम समाजवादी पार्टी कर रही है, आखिर कारण क्या है? ऐसा कुछ नहीं है। फ्लेक्सी आचार संहिता में लगती अभी है, आप दिखा रहे हैं। कार्यालय फ्लेक्सी है, कार्यालय चुनाव की जो हमारी फ्लेक्सी उसमें भी आजम खान नहीं है, बाहर जो गेट बना है उसमें भी आजम खान नहीं है। आखिर आजम खान से दिक्कत ऐसा तो नहीं है कि अखिलेश यादव की तरफ से ऑर्डर आया हो गया आजम खान का फोटो नहीं लगाना है? जी हमारी पार्टी के वरिष्ठ नेता है जी और ज्यादा उनका सम्मान जितना पार्टी करेगी आप नहीं करेंगे जी। तो जो भी बात है वो हमारी पार्टी की बात है। पार्टी में आज भी उनका सम्मान है, पहले भी था। सम्मान दिखने से होता है ना, बिना दिखावे के नहीं होता ना सम्मान। भाई साहब, सब यहाँ पर जो हमारे क्षेत्रीय नेता है, हर क्षेत्र में क्षेत्र के हिसाब से लोगों के फोटोज लगते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि हम पूरी पार्टी के जितने भी हमारे बड़े, ऐसा नहीं है कि हम और नेताओं का सम्मान नहीं करते, लेकिन क्षेत्र के हिसाब से फ्लेक्सी बनती है। इतनी बड़ी फ्लेक्सी नहीं बन सकती कि सभी क्षेत्र के लोग